हेलो। हेलो। जी जी। भाई किसी ने यार नंबर दिया था आपका, आप पटवारी सिलेक्ट हुए थे, कोई तफसील बता सकते हैं भाई इसकी थोड़ी सी? अच्छा अच्छा, जी जनाब, हुक्म करें, तो क्या पूछना है? इसकी कोई टाइपिंग के वाले से कि टाइपिंग में किस तरह का कोई, मतलब कि इंग्लिश टाइपिंग वगैरह किस तरह से हुई थी आपकी? ये टाइपिंग मास्टर पे हुई थी हमारी। को अपना पैरा ऐड किया उन्होंने या स्पेशल उसी के अंदर से पैरे थे? मैंने इसी के अंदर से ही दिया था, खुद से दिया था उन्होंने, अपनी मर्जी से नहीं करने दिया। तो सबका एक ही पैरा था, मतलब कि या मुख्तलिफ लोगों का मुख्तलिफ था? जो लैब में बैठे थे ना इकट्ठे, जी जी। उनका एक ही था। अच्छा वैसे जो बाद में आए थे, दूसरे आए थे, दूसरे ग्रुप वाले, उनका दूसरा था। अच्छा उनका कोई और कर दिया था। हाँ जी। तो मतलब आखिर पर नेट स्पीड काउंट होती, वो ग्रॉस नहीं होती? हाँ जी, नेट स्पीड होती है। तो रिलैक्सेशन दे देते हैं अगर किसी का 38 आ जाए या 35 आ जाए? नहीं नहीं, 40 लाजमी है। आपकी तहसील की सारी सीटें फिल हो गई थी? हाँ जी, हमारी फिल हो गई थी। अच्छा अच्छा। हाँ जी, तो हमारे तहसील में ही सिर्फ फिल हुई है, बाकी कबीर वाला और जहानिया में जो है ना फिल नहीं हुई। सही सही सही। तो हाँ जी। इसका अप्लाई करने के मतलब बाद आपको कॉल आती है या एसएमएस या मतलब एसी ऑफिस जाके लिस्ट देखनी पड़ती है? कॉल या मैसेज भी आता है और लिस्ट भी लगती है। अच्छा कॉल आ जाती है जिसका वो टाइपिंग टेस्ट हो? हाँ जी, और आपका जो है ना एसी का पेज है फेसबुक पे, जी एसी जी ऑफिस का, जी। कमिश्नर का, सही सही। उस पे भी लिस्ट है, वो अपलोड करते हैं। सही हो गया। उस पे आप लाइक कर लें। सही सही बिल्कुल हो गया। अच्छा एक इसी तरह से जो मतलब कि उर्दू वगैरह की स्पीड के साथ उर्दू का टेस्ट उसी दिन लिया या बाद में लिया? ये कोई कुछ नहीं कहा जा सकता, उसी दिन भी ले सकते हैं और 2-3 दिन का टाइम भी दे सकते हैं, क्योंकि जो है ना हमें तो 2-3 दिन का टाइम दिया था। अच्छा हाँ जी, तो बाद लड़के ऐसे थे जिनका उसी दिन था, इंग्लिश का भी था और उर्दू का भी था। अच्छा बाद ऐसे भी थे? हाँ जी। मतलब जिसका इंग्लिश का अगर किसी की स्पीड कम आई तो उसका बाकी टेस्ट लिए या बाकी लिया ही कोई नहीं? नहीं लिया। नहीं लिया। तो ये इसका जो है ना भाई, पहले इंग्लिश टाइपिंग होगी, ठीक है। उसके बाद उर्दू टाइपिंग होगी। ठीक है। उर्दू टाइपिंग के साथ जो है ना प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा, इसमें एक्सेल और पावर पॉइंट पे स्लाइड्स बनवाएंगे 2। वो कुछ आसान सी होती है कि मुश्किल या क्या स्पेशल क्या नहीं, होता? आसान होती है वो, उसमें शेप्स वगैरह वो दे देते हैं भाई, आपने ट्रायंगल बनाना है या कोई सही है। शेप दे देते हैं भाई, आपने वो बनाना है। सही सही। ठीक है, उसका डिजाइन दे देते हैं भाई, आपने ये डिजाइन सिलेक्ट करना है। सही ऐसी वो एक्सेल का। डिजाइन। जी जी। जी। जी और जी। एक्सेल का जो है ना फार्मूले लगवाते हैं, ये जो है सम का और मैक्सिमम मिनिमम, ये वाले लगवा लेते हैं। वो कुछ लोगों से सुना था कि रिजल्ट कार्ड वगैरह बनवा के देखते हैं या कोई इस तरह? हाँ, रिजल्ट कार्ड ये काफी मुश्किल नहीं होता, बस थोड़ा सा सम का लगवा लेते हैं, टोटल करवाते हैं बाकी। डाटा आपको देते हैं कि जी इस पे साम लगाना है या डाटा आप खुद ही फीड करते हैं? नहीं, वो देते हैं डेटा। सही सही सही। हाँ, डेटा वो देते हैं, वो कहते हैं भाई इस तरह आपने जो है ना सम करना, खुद नंबर दे देते हैं खुद से। अच्छा। भाई किसी के 100 में से खुद से लगा लो, आप 58 लगा लो, 60 सही लगा लो, अपनी सही मर्जी से लगा लो। सही। ठीक है, और टोटल आपने खुद करना होता है। तो ये एक्सेल और पावर पॉइंट का मौके पे चेक कौन करता है? वो कहीं एग्जामिनर खड़ा होता है, वो हर किसी को मौके पे नंबर दे रहा होता है या बाद में देते हैं? नहीं, बाद में वो फेल पास करते हैं, लेकिन आपको पता चल जाता है जब आप करते हो ना काम, बिल्कुल वैसा ही करते हो सही है। तो पता तो चल जाता है। अच्छा वो फिर क्या हाँ आपसे जी। मतलब प्रिंट निकाल के साइन लेते हैं? जी, वो प्रिंट निकाल के ना साइन करवा लेते हैं, थंब लगवाते हैं, सही सही सही। और उसके बाद वो ले लेते हैं, भेज देते हैं, फिर बाद में रिजल्ट शो करते हैं। आपका जो अप्लाई करने के बाद कितने दिन बाद टाइपिंग टेस्ट हुआ था? हमारी 24 लास्ट थी और टेस्ट जो था ना वो 4 को था। सही 4 मतलब के मई को? नहीं नहीं, अप्रैल को, 3 4। अप्रैल को शुरू हो गए थे जी। 24 मार्च लास्ट थी और 3 अप्रैल जो है ना उससे स्टार्ट हो गए थे टेस्ट हमारे। अच्छा इसी तरह आपके टाइपिंग टेस्ट देने के बाद कितने दिन बाद रिजल्ट आया था? रिजल्ट तकरीबन 3 दिन बाद आ गया था। उसकी भी दोबारा कोई मैसेज वगैरह आया या लिस्टें ही बस लगी? मैसेज आया था। बाद कहा था मैसेज किसी लड़के को नहीं भी आता, नेटवर्क की वजह से, या बिल्कुल वो। बिल्कुल, वो किसी हाँ का जी, नंबर वो नहीं आता। कन्वर्ट हुआ होता है या कोई और मसला हाँ होता जी, तो टच में रहना चाहिए जो है ना उनके वेबसाइट पे या है। उनके बिल्कुल ऑफिस। बिल्कुल बिल्कुल। तो हाँ जी। तो उर्दू के वाले से मतलब उर्दू का इन पेज पे हुआ या कोई मसला होता है उर्दू का? नहीं, उर्दू का इन पेज पे हुआ है। और वो स्पीड भी इन पेज का जो बिल्ट इन फंक्शन है उसी से कैलकुलेट हो जाती है? हाँ जी, उसी से।
गलती जो होती है ना इन पेज पे, जी जी, उसमें वो माइनस कर देते हैं वर्ड, 5 वर्ड। सही, बिल्कुल ऐसे ही है, ऐसे ही है। हाँ जी, ये तो उर्दू में कोई रिलैक्सेशन देते हैं कि उर्दू में भी कोई नहीं दी? नहीं, बिल्कुल नहीं है, 25 की स्पीड लाजमी है। सही हो गया, सही हो गया। हाँ जी, तो आपके पास वो नहीं है तो इसकी मार्कशीट जो बनाई है एग्रीगेट वगैरह, बिल्कुल है, और बिल्कुल। निकाला? अच्छा, एक इसी तरह से जो क्या नाम है, मतलब इंटरव्यू वगैरह में क्या, इंटरव्यू कितने दिन बाद हुआ था आपका? इंटरव्यू हमारा तकरीबन हुआ था 5-6 दिन बाद हुआ था। टाइपिंग के उर्दू 5-6 टाइपिंग दिन? बाद, अच्छा, उर्दू उर्दू टाइपिंग। टाइपिंग के बाद उसी दिन हमारा प्रोफेशनल टेस्ट भी लिया था, अच्छा, और उर्दू उर्दू टाइपिंग भी ली थी। पहले उर्दू टाइपिंग ली थी, फिर प्रोफेशनल टेस्ट, और उसके बाद जो है ना 5-6 दिन बाद इंटरव्यू हुआ था। इंटरव्यू में किस तरह के सवाल थे? इंटरव्यू में कंप्यूटर के मुतालिक थे, इस्लामिक से, जनरल नॉलेज था। अच्छा, मतलब आमतौर हाँ पे जी, इंटरव्यू में इतना नहीं पूछते आप लोगों का, फिर पैनल इंटरव्यू था? हाँ जी, पैनल था। कितने लोग 5 थे? बंदे थे और 5 सवाल किए थे। अच्छा, अच्छा। हाँ जी, तो कोई मतलब आपकी जॉब रिलेटेड भी थे कि जी डेफिनेशन को मुश्किल से पूछी हाँ हो? जी, जी बिल्कुल पूछे थे। वो जो पटवारी को काम होता है उस लिहाज से भी सवाल किए हैं लड़कों को। कोई सवाल याद है आपको, कोई किस तरह के थे? यही एकड़ में कनाल कितने हैं और अच्छा, पटवारियों को काम क्या है। सही सही सही। हाँ जी, खतौनी खसरे ये नंबर वगैरह ये वाले भी पूछे हैं सवालों ने। अच्छा, ये भी पूछे थे? हाँ जी, ज्यादातर जो है ना लड़कों से इस्लामिक पूछे हैं सवाल। इस्लामिक सवाल किस तरह के थे? इस्लामिक ये नमाज के बारे में जो होते हैं, जलसा वगैरह ये वो। सही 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 हाँ जी, इस तरह के सवाल ज्यादा पूछे हैं। कलमे पूछे हैं। सही सही हाँ जी, कलमे सुने हैं। इस तरह के सवाल ज्यादा किए हैं। सही सही सही। हाँ जी, जॉब रिलेटेड और इस्लामिक ज्यादा हुआ है। तो अब आप लोगों की जॉब किस तरह की, अब आपकी ज्वाइनिंग हो चुकी तो किस तरह की जॉब है? फिलहाल तो हमारी ड्यूटियां ली हैं इन्होंने। रमजान बाजार वगैरह जो है सब्सिडी थी वो चीनी की, उन्हें चेक करना था, रेट वगैरह चेक किए हमने। ठीक है, ठीक है, हाँ जी, तो उनकी रिपोर्ट की थी एसी ऑफिस में। ठीक है, ठीक। हाँ जी, अभी तो ऑफिस में जा रहे हैं। जब ट्रेनिंग होगी ना तो उसके बाद जो है फिर फील्ड में आएंगे, फिर काम मिलेगा। ठीक होगा, ठीक होगा कुछ। हाँ अब मतलब ये 9वां स्केल है इसका, जी, तो सैलरी वगैरह कितनी है? अभी तो हमें नहीं पता चला सैलरी का, क्योंकि वेरिफिकेशन हो रही है हमारी डॉक्यूमेंट्स की। तो रफ बताया भी नहीं कि इतनी होगी, क्योंकि सुनने में आ रहा 30 के लगभग है। जी सुना है, अभी 30+ है। अच्छा, 30 से ज्यादा ही है। हाँ जी, तो कोई कमीशन वगैरह भी कोई है एक्सपेक्टेड के? कोई नहीं, क्योंकि पहले जो राजी सेंटरों में लोग काम कर रहे हैं उनका तो कई चीजों में कमीशन भी होता है, जमीनों का इंतकाल करें तो कमीशन मिलता है उनको, या कोई। कमीशन कमीशन इनका बिल्कुल खत्म कर दिया है। अच्छा, खत्म हो गया। हाँ जी, पहले स्केल इनका कम था, अगर आप स्केल बढ़ा दिया ना तो सैलरी भी बढ़ा दी है। इसी बिल्कुल वजह से जो है ना, पहले काफी 2 नंबरी होती थी, कमीशन वगैरह रखते थे। सही सही सही। तो अब जो है ना कंप्यूटराइज कर दिया और कमीशन खत्म कर दिया इनका। आप लोगों किसको जवाब दे होते हो आप उसके ऊपर, मतलब तहसीलदार होता है फिर? जी, तहसीलदार। मतलब वो आपसे काम जो भी ले रहे हो वो लेते हैं? जी वो लेगा, लेकिन फिलहाल जो है ना असिस्टेंट कमिश्नर वो जवाब ले रहा है हमसे। मतलब आप लोग डायरेक्टली असिस्टेंट कमिश्नर साहब आपको लीड करते हैं कि जी ये करना है, ये करना है? जी जी, फिलहाल वही हमें समझा रहे हैं। सही सही सही। होता हाँ जी, बड़ा राम आसान काम ही है, कोई इतना अभी तक मुश्किल नहीं है कोई। मुश्किल काम नहीं है, बिल्कुल ही आसान काम है। फील्ड का काम है तो फील्ड का तो आसान ही होता है। नहीं तो फील्ड से रिलेटेड को आपको को अलाउंस देंगे कि पेट्रोल अलाउंस या कोई इस तरह से कन्वेंस अलाउंस को ऐसा, या हाँ कोई, जी, ये लगाएंगे, ये लगाएंगे। या कन्वेंस देंगे आप बाइक वगैरह को देंगे, है कोई इसका अंदाजा? नहीं, ये जो है ना इरिगेशन वाले उन्हें तो मिली हुई है, लेकिन इनका नहीं कन्फर्म। अच्छा, अभी आपको हाँ ऐसी जी, कोई बाइक नहीं दी कोई है या कोई चीज नहीं दी? कुछ बताया ही नहीं है इस सही बारे में। सही सही। हाँ जी, और कोई ऐसा टिप है कि आप अगर कोई देना चाहो तो? यही है कि इंग्लिश टाइपिंग पे प्रैक्टिस की जाए ज्यादा से ज्यादा। तकरीबन अगर 40 निकालनी है तो 60+ घर में निकालनी चाहिए। सही सही, बिल्कुल ऐसे ही है। हाँ जी, और उर्दू पे ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करें और एक्सेल और पावर पॉइंट पे काम करें। उर्दू में कोई टेंशन तो नहीं, वो आमतौर पे फोनेटिक कीबोर्ड सेलेक्ट करना है या कौन सा करना है वो तो अपनी मर्जी है? नहीं, वो अपनी मर्जी है, आप जो मर्जी कर लें। कीबोर्ड अपना ले जाने दिया था आप लोगों को कि वहीं पे जो पड़े हुए थे? नहीं, ले जाने दिया था हमें। अच्छा, ले जाने दिया था। जी चलें, ये तो आसानी रह जाती है, काफी जगहों पे कीबोर्ड भी नहीं ले जाने देते। हाँ जी, नहीं ले जाने से, लेकिन यहाँ पे जो है ना ले जाने दिया। सही हो गया, सही हो और माहौल अच्छा दिया उन्होंने, कोई प्रेशर नहीं डाला उन्होंने, कोई किसी किस्म का मसला नहीं हुआ। सही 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 सही।
बिल्कुल ही जो है ना प्यार मोहब्बत से उन्होंने जो है ना सलूक किया हमारे साथ। ये बाकी जो है ना ये मेरिट पे हुआ काम, बिल्कुल जिनका 2 नंबरी नहीं हुई। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी, ये जो लोग फैला रही ना बातें भाई पैसा चल रहा है ये वो, ऐसा कुछ नहीं हुआ। नहीं, जिसकी टाइपिंग स्पीड ही नहीं पास होती जी वो ऐसी बातें करता है। मेरिट पे काम हुआ है। जी जी, चलें भाई, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया भाई। ओके जनाब, आगे। जी जी, थैंक यू जी, अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। भाई उस्मान बात कर रहे हैं यार, किसी ने आपका नंबर दिया था कि आप सिलेक्ट हुए हैं पटवारी में, थोड़ी सी मालूमात लेनी थी, दे सकते हैं भाई 2 मिनट? हेलो। जी जी, मालूमात लेंगे। अच्छा, यार थोड़ा सा टाइपिंग टेस्ट का पूछना था कि टाइपिंग टेस्ट किस तरह से ले रहे हैं? जी सर, टाइपिंग टेस्ट जो है ना वो टाइपिंग मास्टर के में ले रहे हैं। अच्छा, एक सॉफ्टवेयर होता है टाइपिंग मास्टर, उसमें ले रहे हैं। उसमें मतलब कि उनका अपना पैरा होता है या वो पैरे वो होते हैं उसमें, जो 12 से 13 पैरे होते हैं उनमें से एक पैरा सबका एक ही पैरा था या मुख्तलिफ था? मुख्तलिफ फसल का है। मतलब वो जो एक ही बैच में समझो वो कॉलेज या किसी जगह जहाँ टेस्ट हुआ, किसी को कोई पैरा दिया, किसी को कोई पैरा? जी जी, वो बैच वाइज ना, मतलब 1 से 30 तक लोगों को एक पैरा आया था, इकट्ठे बिठा देते थे उनको, ठीक है, और उनको एक पैरा आता था। और जो नेक्स्ट ऐसे ही वो मुख्तलिफ पैरे देते थे। सही। एक बैच है ना, जो मतलब 25-30 लोग होते हैं एक बैच में, जी जी, तो उनको एक ही पैरा आता था, एक टाइम में सही लेते थे पैरा उनको। सही। अच्छा, अप्लाई करने के कितने के दिन बाद टाइपिंग टेस्ट हो जाता है? तकरीबन अप्लाई करने के जो लास्ट डेट होती है ना, जी जी, ये तकरीबन 5 से 6 दिन, ज्यादा से ज्यादा 5 से 6 दिन बाद टेस्ट हो जाए। तो उसकी फिर आपको कॉल वगैरह या एसएमएस आया या बस वो मुझे कॉल आई थी, उन्होंने सबको कॉल नहीं की, चाहे जो भी थे? सबको कॉल थी। जी जी बाकी तहसीलों में भी तकरीबन ऐसे ही हो रहा है या कोई जी, नहीं? ऐसे ही हो रहा है। जी जी, ऐसे ही हो रहा है कभी। अच्छा, तो इसी तरह मतलब कि जो मतलब अभी इंग्लिश की टाइपिंग स्पीड जो है वो जी 40 जी वर्ड पर मिनट की, तो उसमें वो जी, कितना टाइम, 5 मिनट का पैरा होता है वो? 5 मिनट का पैरा होता है जी। तो उर्दू का कितना टाइम देते हैं? उर्दू का वो 5 मिनट देते हैं, वो ना 25 मिनट चाहिए उर्दू के लिए। सॉरी, दोबारा बताइएगा। उर्दू के लिए मैंने कहा 25 मिनट चाहिए, वो चेक कर लेते हैं ना अच्छा, जब आप करते हैं, सही 5 मिनट सही दे देते हैं आपको सही पैरे के लिए, एक पैरा दे देते हैं। सही वो सही। लिखना होता है, आपने जितना लिखना होता है वो लिखते हैं। जब टाइम खत्म हो जाता है फिर वो उसे कन्वर्ट करते हैं कितने इंग्लिश में, कितनी स्पीड आती है आपकी, वो चेक करते हैं। वो मतलब कि वो इन पेज में ही हो रहा है ना, उर्दू का तो इन पेज जी में हो जी, रहा है। इन इन पेज में पेज हो के रहा अंदर ही वो ऑप्शन होता है, वो वर्ड है। पर जी मिनट जी आपको जी बता जी, देता है। ये ऐसा ही है। तो कोई रिलैक्सेशन वगैरह देते हैं उर्दू या इंग्लिश में? नहीं नहीं नहीं, कोई नहीं। मतलब इंग्लिश का तो सुना यही है कि 39-38 वाला भी नहीं पास करते। नहीं पास करते वो, तो हमारे मेरे साथ हुआ था, लड़का मेरे साथ बैठा था, अच्छा, ये 30 आई थी, नहीं पास किया। तो उर्दू में भी कोई रिलैक्सेशन नहीं? नहीं, उर्दू में थोड़ी बहुत नहीं नहीं होते, बस 5-7 सेकंड मिल जाते हैं, अगर मिलने चाहिए, मतलब से ज्यादा नहीं। या 1 मिनट से आपकी नहीं। तहसील में मतलब सारी सीटें फिल हुई हैं कि कोई खाली भी रहेगी? नहीं, खाली बड़ी हैं 2 सीटें। वो मतलब कि यही इसी वजह से टाइपिंग स्पीड ना पास होने की वजह से या कोई और मसला हुआ? उसका ये था, लोगों ने टेस्ट नहीं पास किया था। वही टाइपिंग टेस्ट नहीं पास हुआ? जी जी सही। जी अच्छा, एक और ना थोड़ा सा मसला होता है कि ये नेट स्पीड या पता नहीं ग्रॉस स्पीड, जी जी। ये क्या इशू होता है? ये मतलब नेट स्पीड नेट काउंट स्पीड होती है? होती है, नेट स्पीड होती है जो आप लिख रहे होते हैं, बेशक गलत लिखे बेशक सही लिखे, वो ठीक है, सारी काउंट होती है। अच्छा, और जो ग्रोथ स्पीड होती है ना, वो मतलब जो गलती निकाल के होती है। ठीक है, ठीक। जी तो इसमें नेट स्पीड काउंट होती है? जी जी, नहीं नहीं, ग्रोथ स्पीड। मेरे ख्याल में तो यार नेट नहीं होती। यार मैं 1 मिनट, नहीं मुझे लगता है ग्रोथ जि, स्पीड होती है। जिसमें गलतियां वगैरह सारी डाल के होती है ना, वो फिर स्पीड कम हो जाती है, जी जी। वो काउंट होती है। ग्रॉस तो ज्यादा आती है, नेट कम आती है। यार मुझे पास पिक्चर है, मैं बताता हूँ। नेट, जी जी सही कह रहे हैं आप, नेट स्पीड काउंट होती सही सही सही। है। जी अच्छा, इसी तरह मुझे खुद अब अंदाजा नहीं है, बैक स्पेस वगैरह जब करते हैं तो नेट स्पीड कम हो जाती है शायद, या जी जी, बैक्स? जी ऐसा ही है, बैक स्पेस नहीं प्रेस करनी चाहिए। जब बैक स्पेस करते हैं फिर स्पीड कम आ जाती है। सही सही सही। जी। एक तो और मेरी चीज। जो एक्यूरेसी है ना, मैं बताता हूँ, जो मेरी एक्यूरेसी है वो मेरी 95 आई थी, ये 60 भी आई थी ना तो चल सकता था काम। सही सही। जी अच्छा, एक चीज अब ऐसी कि
उर्दू के लिए वो आप लोग अपना कोई पैराग्राफ अपना वो क्या कहते हैं उर्दू के लिए नहीं, वो वो खुद फोनेटिक कीबोर्ड वगैरह यूज करते हैं? जी जी उसमें उसकी तो कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आपने कैसे करना है या क्या करना है? नहीं, उसकी कोई नहीं है। वो आप अपनी मर्जी से फोनेटिक अंदर से सिलेक्ट कर लें। जी जी वो खुद कर लेते और कीबोर्ड पे जो वहां पे पड़ा हो उस पे लाजमी नहीं है कि उर्दू लिखी हैं। हो। नहीं वो मैं अपना लेके गया था कीबोर्ड पर। अपना कीबोर्ड ले जाने दिया उन्होंने? जी जी लेके गया जी। मैंने वैसे ये पहली तहसील देखी जहां पे अपना कीबोर्ड उन्होंने लेके जाने दिया। नहीं वो कहते हैं जैसे आप मर्जी करें, कीबोर्ड में कौन सा कोई मतलब ठंडा एरा फिर कर सकता है। सही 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 सही। अच्छा तो मैंने इस पहले भी तय किया था, उसमें भी कीबोर्ड की इजाजत थी। अच्छा अच्छा जी अच्छा इसी तरह कोई एक्सेल या पावर पॉइंट का क्या सवाल था? वो उसका ये सवाल था, उन्होंने कहा एक दिन ना शीट बना के देनी है पावर पॉइंट में, एक्सेल में, वर्ड में। ठीक है, देखना है अब काम आता है या नहीं, थोड़ा बहुत उसको लेकर। मतलब कोई स्पेशल ऐसा कोई मुश्किल काम नहीं था? नहीं मुश्किल काम नहीं था। वो ये था मतलब बस उनको पता चल जाता है उनको कंप्यूटर चलाना आता है। ये तो बिल्कुल नहीं बिल्कुल। सिर्फ टाइपिंग पास कर ली और आगे कुछ नहीं आता। जो एक्सेल या पावर पॉइंट का जो टेस्ट हुआ था वो उसी दिन हो गया था जिस दिन इंग्लिश का था या बाद में? उर्दू वाले दिन हुआ था, नेक्स्ट डे हुआ। मतलब पहले इंग्लिश का हुआ फिर जिसका पास हो उन्होंने नेक्स्ट डे उर्दू के लिए और बाकी जी चीजों के लिए बुलाया? जी हमारे ये किया था जब सबका टेस्ट हो गया था ना, जी जी मतलब 3-4 दिन में टेस्ट हो गया था। ठीक है लास्ट टेस्ट था उससे आगे वाले दिन ना उन्होंने उर्दू का टेस्ट लिया था। ठीक है ठीक है। जी वो सिर्फ जिनका और ये इंग्लिश पास हुआ था उनका? जी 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 जी। ठीक होगा ठीक। तो ये तकरीबन हमारा 20 दिन में प्रोसेस कंप्लीट हो गया था सही सारा सही। डेटा। तो और इसी एक मंथ में उन्होंने ऑर्डर भी दे दी थी, वैकेंसी निकलने से आगे एक मंथ में ऑर्डर भी दे दी थी उन्होंने। सही सही सही। तो अभी कोई इसके बाद फिर मतलब कि इंटरव्यू वगैरह किस तरह का उसमें कोई मुश्किल सवाल इंटरव्यू पूछते हैं? का ये होता है अगर आपकी वो यहाँ सीटें आई हैं, क्या सीटें आई हैं, तो वो उस लिहाज से करते हैं। मतलब क्या सीटें हैं, अगर 100 बंदा पास करे फिर वो थोड़ा सा इंटरव्यू सख्त लेते हैं क्योंकि उन्होंने निकालने होते हैं बंदे। जी जी। जी हमारे तो ये था, हमारे पास ही 18 सीटें थी, 17 लोगों ने पास किया था। सही सही। तो मतलब कि वो उन्होंने कोई किसी को भी नहीं निकाला? जी किसी को नहीं तो कोई निकाला। एक डेफिनेशन को नहीं निकाला पूछी? था, उसकी 3rd डिवीजन थी। अच्छा नहीं वो फिर आगे पास कैसे हो गया वो मतलब कि? और एक 2 मसले ना, 3rd डिवीजन थी और उसका वो एज भी नहीं पूरी थी, इसलिए वो निकाल दिया। नहीं वो तो मैं कह रहा हूँ वो तो पहले लेवल पे नहीं ये रिजेक्ट हो पता जाना क्या, चाहिए ये था? चेकिंग नहीं की थी उन्होंने, चेकिंग अच्छी तरह से नहीं की थी क्योंकि लोग बहुत ज्यादा थे। अच्छा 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 अच्छा। जी सही सही सही। अच्छा इसी और फिर तरह लास्ट में निकाल दी। उसमें इंटरव्यू में को आपके मतलब कि जॉब रिलेटेड को पटवारी की जॉब के सवाल नहीं पूछे उन्होंने? जी वो सवाल पूछे थे। अच्छा अच्छा इसी तरह से जो क्वालिफिकेशन के जो नंबर वगैरह को क्वालिफिकेशन पे तो नहीं कोई रिजेक्ट हुए? क्वालिफिकेशन के नंबर लगते हैं, बैचलर के लगते हैं 10 नंबर लगते हैं, हम्म। और 1st डिवीजन के, और जो होती है मास्टर के उसके भी 10 नंबर लगते हैं। अच्छा इसके सही आगे सही। नहीं, आंसर का कोई नहीं लगता आगे। अच्छा आपके तहसील में कोई वुमेन कोटा तो नहीं होगा? वुमेन वो तो हाँ वोमन कोटे था। था उधर? जी इसी कोई तरह पास किसी ने नहीं किया। अच्छा पास कोई नहीं हुआ? इस तरह मिनोरिटी जी कोटा उसमें को पास हुआ है? नहीं, नहीं के पास हुआ। सही सही सही। जी अच्छा एक इसी तरह एक दो और चीजें कि मतलब कि ये जो मसला था कि पता नहीं परमानेंट एड्रेस CNIC पे कुछ हो या टेम्परेरी एड्रेस कुछ हो इस बेस पे रिजेक्शन करते हैं, ये क्या चीजें थी? तो डोमिसाइल भी आपको उसी तहसील का होना चाहिए? तो ये पता क्या है, ये होता है मतलब आप कहीं और तहसील के हैं, आप इधर टेस्ट नहीं देने आ सकते। कुछ ऐसे होता है ना, मतलब आप यहाँ भी टेस्ट दे सकते हैं, वहाँ बस ये तहसील के लोग टेस्ट दे सकते हैं। नहीं मेरा तहसील अगर किसी एक मैं मिसाल देता हूँ मेरा मुल्तान तहसील का डोमिसाइल बना हुआ है, जी जी मेरे आईडी कार्ड पे एड्रेस किसी और जगह का है तो मैं दे सकूंगा? वो फिर वो नहीं नहीं दे सकते आप। आईडी कार्ड पे भी वही एड्रेस होना चाहिए? जी ये आई डी कार्ड वो भी दस मिनट। आप लोगों की ये अब ज्वाइनिंग होगी तो ये क्या काम क्या अब आपका? अभी ये टेस्ट हो रहे हैं ना, और तहसील में भी हो रहे हैं। अब जब कंप्लीट हो जाएंगे ना टेस्ट ये, जी जी। फिर हमारी ट्रेनिंग होगी। ट्रेनिंग अभी लाहौर? हम फिलहाल ट्रेनिंग कर रहे हैं तहसीलदार ऑफिस में। ठीक है ठीक है। जी सैलरी कितनी को आप लोगों की? सैलरी अंदाजा है 28 से 30 तक होगी तकरीबन। मतलब अभी को बताया नहीं उन्होंने? नहीं या यही कह रहे हैं 28 से 30 तक होगी। एक और चीज जो अराजी सेंटरों में लोग काम करते हैं जो ARC जी जी बने हुए हैं उन लोगों जी को जी तो कमीशन भी मिलता है क्योंकि वो जमीनों का इंतकाल करें या कोई ऐसा करें उन लोगों के महल कमीशन भी होते हैं? नहीं मेरा ख्याल नहीं होता है। मुझे पता नहीं है, कंफर्म नहीं है ये वाली बात।
सही और सही हमें ये भी कह रहे हैं मतलब ये ट्रेनिंग ये राइस सेंटर में हो शायद हमारी, सही सही, यानी कि अभी वो उनके पास है। मतलब जब ये सारी तहसीलों में प्रोसेस होगा तो आप कहीं इकट्ठी ट्रेनिंग हो सकता है करवानी। जी जी बिल्कुल जी जी ऐसे ऐसे। सही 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 सही। जी और कोई ऐसा मैं ना शायद आपने देखा भी हो, मेरा यूट्यूब का चैनल है, उधर मैंने आपका इंटरव्यू थोड़ा सा लगाऊंगा, कोई मसला तो नहीं? नहीं सर कोई मसला नहीं। मैंने आगे भी ऐसे लगाए हैं तो। तो मुझे लिंक सेंड करना, मैं देख लूंगा और आगे भी बता दूंगा लोगों को। सही सही सही। तो ये आपके इंटरव्यू से शायद कोई मतलब और पास हो जाए, टेस्ट की तैयारी कर ले, ये भी होता है ना। बिल्कुल बिल्कुल, मैं अच्छी कहता हूँ ना बात कि है मैंने आप। आगे भी लगाए हैं ना तो वो। सर कोई बात नहीं ऐसी, क्योंकि जो हुआ है हमने तो वही बताया, हमने कौन सा अपनी तरफ से जी बताया। ये बिल्कुल आप अच्छा ही कर रहे हैं, जहाँ टेस्ट होगा वो तैयारी कर लेंगे। और बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, और कोई और नंबर ऐसी शायद को आपके ज़हन में टिप हो कोई ऐसी कि यार ये फायदा हो सकता है? आपकी जो अपनी मैंने वैसे कभी कितनी जो स्पीड आई थी? वहां पर हम्म। 45 आई थी। तो घर में कितनी आती थी? घर में आती थी 38 36। अच्छा, मतलब कि फिर तो फायदा अच्छा हो गया। हाँ तो यही मतलब यही मैं कह रहा हूँ ना, मतलब जैसे मेरे साथ मौजा तौर पे हुआ ये टेस्ट। सही सही सही। और ये ना मुझे ये अंदाजा नहीं था टेस्ट इतनी जल्दी होता है इसका। मैंने सोचा था 1 मंथ लग जाएगा, 2 मंथ लग जाएंगे टेस्ट होते। और जब मैंने अप्लाई किया ना उसके 3 दिन बाद मुझे कॉल आ गई, टेस्ट है आपका कल को। मतलब सही बहुत अर्जेंट काम हो रहा है ये वाला ना। सही सही। जी जी चले, जी। ठीक हो गया भाई। ओके ठीक जी, हो अल्लाह गया। चले, बहुत शुक्रिया भाई, हाफ़िज़। जज़ाकल्लाह। ओके जी। जी, थैंक यू, अल्लाह हाफिज।